साले रख, नीचे रख, रख तेरी माँ की। साला खाने का तो औकात नहीं, मेरे पास आया है, पकड़ रहा है मेरे को साला भोसड़ी के। अबे इज्जत से बोल रहा हूँ, रख दे वहां पर। अरे साला मिडिल क्लास आदमी, खाने की तो औकात नहीं है, चले आते हैं कहाँ कहाँ से मुंह उठाकर। अंबानी जैसे लोग भी मेरे को खाने के लिए तरसते हैं, और तुम साला मिडिल क्लास आदमी मेरे पास आए हो, मुंह उठाकर भीख जैसा मांग रहे हो साला। हट निकल भोसड़ी के।